किस बारे में बात करनी थी तुम्हें? मुझे दाजी की आंखें चाहिए। तो आखिरकार तुम तैयार हो। तुमने सुसानो का कुछ ज्यादा ही इस्तेमाल कर लिया। मैं जानता हूँ तुम्हारी नजर लगभग जा चुकी है। ये बिल्कुल सही वक्त है। उन्हें तुरंत ट्रांसप्लांट कर दो। अचानक कैसा फैसला और किस वजह से? मैं नरूटो को पूरी ताकत से हराना चाहता हूँ। गड्डी वाले रिम्मा की जो घूम रही है गुड्डी पूरी, जॉर्डन की पैंटा गला जच रही है हुड्डी पूरी, आंखला से कारे मारा फौजी की जो बाल छोटे, मुछ गोल दाढ़ी छोटी जच रही है ठोडी पूरी।